एक बार पुनः स्वागत है बच्चों फिजिक्स इट्स इजी में। और हम बात कर रहे हैं कक्षा 12 के अध्याय 8 विद्युत चुंबकीय तरंगों पर। और आज हम बात करने वाले हैं कि माइक्रोवेव उपकरण किस प्रकार से काम करता है। सामान्यतः हमारे घरों में पाए जाने वाला माइक्रोवेव भोजन बनाने के काम में आता है, भोजन को पकाने के काम में आता है। तो उसमें भोजन किस प्रकार से पक जाता है, तो आइए अपन इसे देखते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं कि माइक्रोवेव्स होती क्या है। तो जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है कि माइक्रो का उपयोग हम अति सूक्ष्म के लिए करते हैं। तो ऐसी विद्युत चुंबकीय तरंगें जो अति सूक्ष्म हैं, तो ऐसी तरंगों को माइक्रोवेव्स कहा जाता है। सामान्यतः माइक्रोवेव की तरंगदैर्घ्य लैम्डा के मान 10⁻⁻1 मीटर से 10⁻⁻4 मीटर तक होते हैं। अर्थात सबसे बड़ी माइक्रोवेव 10⁻⁻1 मीटर के तुल्य होती है और सबसे छोटी माइक्रोवेव 10⁻⁻4 के तुल्य होती है। अब यदि हम फ्रीक्वेंसी की बात कर लें तो इस संबंध से कह सकते हैं कि न्यू बराबर c/λ। सी विद्युत चुंबकीय तरंगों की चाल और लैम्डा उसकी तरंगदैर्घ्य है। तो इसकी सहायता से हम फ्रीक्वेंसी की गणना कर सकते हैं। तो जो फ्रीक्वेंसी होती है वो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी मिनिमम तरंगदैर्घ्य के लिए आएगी। तो c का मान 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकेंड और लैम्डा की जगह पर हम 10⁻⁻1 रखेंगे तो फ्रीक्वेंसी अधिकतम आएगी 3 × 10⁹ हर्ट्ज, क्योंकि -1 ऊपर जाकर 8 को 9 बना देगा। तो अधिकतम फ्रीक्वेंसी होती है उसकी 3 × 10⁹ हर्ट्ज के तुल्य। और यदि न्यू मिनिमम की बात कर लेते हैं तो मिनिमम हो जाएगी 3 × 10⁻, तरंगदैर्घ्य अगर बड़ी है, यहाँ पर लैम्डा का मान ज़्यादा है तो न्यू का मान कम आएगा। तो न्यू मिनिमम ये होगी। और न्यू मैक्सिमम यदि बात करें तो 10⁸ और 4 ऊपर आकर हो जाएगा। तो 8 और 4 12 हर्ट्ज। तो इस प्रकार से जो माइक्रोवेव्स होती हैं उनकी तरंगदैर्घ्य 10⁻⁻1 मीटर से लेकर 10⁻⁻4 मीटर तक होती हैं। या फिर तरंग अगर आवृत्ति की बात करें तो 3 × 10⁹ हर्ट्ज, 10⁹ को हम गीगा से प्रकट करते हैं। तो ये 3 गीगा हर्ट्ज से लेकर 3 × 10⁻³ गीगा हर्ट्ज तक आवृत्ति की तरंगें माइक्रोवेव्स कहलाती हैं। अब क्या होता है कि इन तरंगों का उपयोग इस उपकरण में किया जाता है। तो ये एक माइक्रोवेव का आपने देखा होगा, इसे कोई ऐसा नई चीज नहीं है, सामान्यतः घरों में किचन के अंदर पाया जाता है। तो माइक्रोवेव में क्या होता है कि एक अंदर चैम्बर होता है जहां पर भोजन को रखा जाता है। बाहर एक डोर लगा होता है, सामान्यतः कांच का होता है। हम इसको खोल लेते हैं तो खोलने के बाद में एक प्लेटफॉर्म बना हुआ है, उस प्लेटफॉर्म के ऊपर हम भोजन को रख देते हैं। जैसे यदि हमें आलू पकाना है तो एक कांच के बाउल के अंदर आलू को रख दिया जाएगा। ये कांच का बाउल है और इसके अंदर आलू रख देंगे। उसके बाद में क्या करते हैं कि यहां से स्विच ऑन कर देते हैं। स्विच ऑन करने के बाद में यहां पर एक क्लॉक डिस्प्ले होती है कि कितने सेकंड तक आपको इसको माइक्रोवेव्स में पकाना है। तो अलग अलग डिशेस के लिए अलग अलग टाइम निर्धारित होता है, उतने समय में यह पक जाता है। अब मेन बात यह है कि पकता कैसे है। जब आप देखेंगे तो माइक्रोवेव्स में कोई भी, जैसे अपन सामान्यतः गैस पर गर्म करते हैं तो लाल हो जाता है या उबलने लगता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। जब आप खोलेंगे तो अंदर से गर्म भी महसूस नहीं होगा, परंतु आलू बफ जाएगा पूरी तरह से। ध्यान दीजिएगा, माइक्रोवेव्स में उन खाद्य पदार्थों को पकाया जा सकता है जिनमें जल के अणु पाए जाते हैं। एक महत्वपूर्ण बात है, आप ध्यान दीजिएगा। माइक्रोवेव में यदि हमें चावल बनाना है तो ज़्यादा अच्छा होगा कि चावल को आधे घंटे पहले, 20 मिनट पहले दाल और चावल को पानी में गला दिए जाए, ताकि कुछ चावल उस पानी को सोख ले। अब क्या होता है कि आलू या चावल के अंदर जो जल का अणु है, माइक्रोवेव्स उस अणु के साथ में क्रिया करती है। और चूंकि माइक्रोवेव्स में ऑसिलेशंस हैं, तो ये जो ऊर्जा है वो जल के अणु को स्थानांतरित होती है। और जल का अणु माइक्रोवेव्स के साथ में
अनुनाद की स्थिति में आ जाता है और अनुनाद की स्थिति में उसके जल के अणु भी उसी दोलन के साथ, उसी आवृत्ति के साथ दोलन करना शुरू कर देते हैं। जब उस आवृत्ति के साथ वो दोलन करना शुरू होते हैं तो ऊर्जा उत्पन्न होती है और वो जो ऊर्जा है वो ऊष्मा ऊर्जा के रूप में अंदर से उसको पका देती है। तो मूल रूप से माइक्रोवेव्स गर्म नहीं होती, इनकी प्रकृति गर्मी की नहीं होती। त्वचा पर इनका कोई गर्मी का एहसास नहीं होता, परंतु जल के अणु जो हैं वो उसे सोख लेते हैं और सोखने के बाद में वो खुद वाइब्रेट करते हैं और उनके वाइब्रेशन से ऊष्मा पैदा होती है और उस ऊष्मा से भोजन पक जाता है। तो इस प्रकार से माइक्रोवेव्स का उपयोग हम सामान्यतः बाटी या बाफला बनाने में भी करते हैं। कई तरीके की सब्जियां वगैरह पकाने के लिए उसमें भी उपयोग किया जाता है। तो माइक्रोवेव इस प्रकार से काम करता है। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। धन्यवाद।